हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू और न्यू वीडियो। और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं टोरेक्स कफ सिरप की, जैसा कि आप देख सकते हैं। और ये काफ़ी ज़्यादा मानी जानी और निर्मित मेडिसिन है। और ये खांसी, सर्दी, जुकाम जैसी समस्याओं में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल मेडिसिन है, जो कि 100 ml की बोतल में देख सकते हैं आती है। और अगर आपको सूखी खांसी है या बलगम आ रहा है तो उस दौरान भी आप इसे ले सकते हैं। और टोरेक्स एक बहुत ही मानी जानी मेडिसिन है, जैसा कि आप देख सकते हैं। डोजेस की बात करें तो डोजेस तो आप अपने डॉक्टर की कंसल्ट के बाद ही इसका यूज़ करें। और अगर आप एडल्ट हैं, आपकी एज 18 प्लस है, तो आप इसे एक ढक्कन ले सकते हैं दिन में 3 से 4 बार। और चलिए मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ कि ये बोतल है कैसी देखने में। ये देखिए दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, टोरेक्स कफ सिरप। और इसको मैन्युफैक्चर करते हैं टॉर्क फार्मास्यूटिकल्स वाले, जैसा कि आप देख सकते हैं। और ये इंडिया में निर्मित मेडिसिन है। और इसको हल्का पानी में, हल्का गर्म पानी के साथ लें और इसके बेहतर रिजल्ट्स आएंगे। तो ये थी जानकारी अबाउट दिस मेडिसिन। आई होप कि आपको ये जानकारी पसंद आएगी दोस्तों। तो अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, और वीडियो को शेयर करें ताकि और लोगों को भी इन्फॉर्मेशन मिल सके। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।